अगर आपके पोको फ़ोन में कॉल करने पर आवाज़ नहीं आ रहा है तो ये प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। तो यहाँ पे इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग में नीचे आइए, नीचे आने पर ये ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। ऊपर अब ये मैनेज ऐप्स आएगा तो मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए। मैनेज ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो अब यहाँ पे आने के बाद आप नीचे आइए। नीचे आएंगे तो आपके फ़ोन में डायलर आएगा या फिर आपके मोबाइल में ये फ़ोन के नाम से आएगा फ़ोन ऐप। फ़ोन पे क्लिक करिए। अब यहाँ पे आने के बाद नीचे फोर्स स्टॉप करिए, ओके करिए। उसके बाद ऊपर स्टोरेज पे क्लिक करिए, नीचे क्लियर डेटा करिए, क्लियर ऑल डेटा करिए, ओके करिए, बैक आइए। नीचे ऐप परमिशन पे क्लिक करिए, ऊपर ये अलाउड आएगा, नीचे नॉट अलाउड आएगा। नॉट अलाउड में अगर आपके फ़ोन में ये माइक्रोफोन आता है तो ये माइक्रोफोन पे क्लिक करिए और ऊपर अलाउ पे क्लिक करिए, बैक आइए। और बैक आने पर अब अपने फ़ोन की सेटिंग में ऊपर आइए। ऊपर आकर आएगा ये सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क या फिर बस मोबाइल नेटवर्क आएगा, तो इस पर क्लिक करिए। ऊपर अब ये सिम 1 आएगा, सिम 2 आएगा, तो जिस सिम से आपको ये कॉल में प्रॉब्लम आती है उस सिम कार्ड पर क्लिक करिए। हमने जैसे कि ये सिम 2 सेलेक्ट किया तो सिम 2 से कॉल करने पर ये प्रॉब्लम आती है, तो ये सिम 2 पे क्लिक करिए। अगर आपकी सिम 1 में प्रॉब्लम है तो आप ये सिम 1 पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर ये टर्न ऑन आएगा, ये ऑन है तो इसे एक बार बंद करिए, नीचे ओके करिए। अब ये टर्निंग ऑफ होगा, उसके बाद टर्न ऑन ऑन करिए। ये ऑन होने के बाद नीचे आइए, प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप पे क्लिक करिए। अगर आपका ये 2G 3G सेलेक्ट है तो ये प्रेफर LTE सेलेक्ट करिए, या फिर 5G फ़ोन है तो ये प्रेफर 5G सेलेक्ट करिए। नीचे मोबाइल नेटवर्क पे क्लिक करिए, ऊपर ऑटो सेलेक्ट नेटवर्क आएगा, ये ऑन है तो इसे बंद करिए और नीचे नेक्स्ट करिए, ओके करिए। अब ये सर्चिंग लेगा तो कुछ सेकंड वेट करिए। अब जब आपका सिम कार्ड ये ऑटोमेटिक सिम का नेटवर्क सेलेक्ट करेगा उसके बाद ऑटो सेलेक्ट नेटवर्क ऑन करिए। ये ऑन होने के बाद बैक आइए, नीचे यूज़ वोल्टी आएगा, ये बंद है तो इसे ऑन करिए। अब ये सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद अपने फ़ोन को बंद करके चालू करिए या फिर अपने फ़ोन को रीबूट करिए। उसके बाद अब चेक करिए आपके पोको फ़ोन में ये प्रॉब्लम नहीं आ रही है, कॉल करने पर आवाज़ आ रही है। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।